ये लो उस्ताद आपकी फीस। आज मुझे कार चलाना सिखा दो, मैंने अपनी गाड़ी लेनी है। ठीक है बच्चा। उस्ताद हमारे लड़के को पक्का ड्राइवर बनाना है आपने। उस्ताद जी हमारा लड़का कार चलाना सीख तो जाएगा ना। सर ऐसे सीखेगा, ऐसे बंदे को तो फटाफट उड़ा के रख देगा। आओ सर बैठे। ये लो बेटा, स्टार्ट करो, गाड़ी को चाबी लगाओ। हो गई है। होगी स्टार्ट। क्लच दबाओ, पहला गियर लगाओ। सर ये गियर नहीं है, ये हैंड ब्रेक है, इसको छोड़ दो, इससे ब्रेक लगती है, ये गियर है। पकड़ो, हाँ लगाओ, चलो आराम से। वाह उस्ताद तू तो सीख गया गाड़ी चलाना। नाइस। रोको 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 रोको। क्या हो गया? ये सामने बैठा है जूस वाला। अच्छा। ये रोजाना मेरा सर खाता है, कहता है खिजर उमर को यहाँ ले आओ, तुमसे वो मिलना चाहता है, वो तुम्हारा फैन है, खिदमत करेगा हमारी। अच्छा। आज तो माशाल्लाह टीम सारी है, इसको मिलते हैं। जूस पिलाएगा? हाँ जरूर पिलवाएगा, आपका फैन है, फ्री में पिलवाएगा। जूस? चलो यार वहाँ इसी बहाने जूस पी लेंगे। हाँ हाँ चलो यार, गर्मी है, जूस पीते हैं। अबे हाँ चलते हैं, फ्री का जूस है, कैसे छोड़ सकते हैं। वाह खिजर उमर और मौलवी, उस्ताद तो वाकई ले आया है इनको। अस्सलामुअलैकुम खिजर भाई, क्या हाल है? ठीक हो? शादे भाई, मौलाना साहेब, उस्ताद जी बड़ी मेहरबानी, आज खिजर उमर को आप ले आए। हम आपके बहुत बड़े फैन हैं, आपकी हर वीडियो देखते हैं। शुक्रिया। बहुत अच्छी वीडियोस बनाते हैं यार, माशाल्लाह। जी जी। जूस पियेंगे? और यहाँ पे जख मारने हैं हम। पिला रहे हैं, पियेंगे पियेंगे। पिला रहे हैं। फिर छोटे 4 गिलास जूस के बना, जल्दी से बना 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 बना। आ रहा है जूस लेके। हो मौलवी साहब आपके लिए मग्गा लेके आया हूँ। ले उस्ताद जी। मौलवी को दे। जिस मग्गे में तू जूस पी रहा है ना, ऐसे मग्गे के साथ मेरा दादा नहाता था। चुप करके जूस पियो। आय हाय मजा आ गया। मैं तो यार बेदामा वाला जूस पी के स्ट्रॉन्ग हो गया। ऐसा मुफ्त का जूस पिलाने वाले फैन तो रोज ढूंढा करो यार। ढूंढेंगे ना आप। फिर भी चल के दुआ सलाम करो इससे, बस फिर चलते हैं यहाँ से। चलो। भाईजान आपका जूस बहुत मजे का था, हमें बहुत अच्छा लगा। अब हम चलते हैं, हमें इजाजत दें। बात सुने, हम भी आपके बहुत बड़े फैन हैं, बहुत खुशी हुई आप यहाँ आए। 400 रुपये बन गया आपका। जी इंशाल्लाह मिलेंगे अगली बार, जरूर आपके पास चक्कर लगाएंगे। ठीक है, इजाजत दें। इंशाल्लाह जरूर मिलेंगे। 400 रुपये तो दे दें। 400 रुपए किस चीज के? अभी ये जूस नहीं पिया आपने? वो तो आप हमारे फैन हैं, आपने मेहमान नवाजी में पिलाया है ओ हमें। नहीं नहीं भाई, फैन वैन अपनी जगह, कारोबार अपनी जगह, मैं तो पैसे लूंगा। उस्ताद पैसे तो वही थे जो मैंने आपको दे दिए हैं, मुझे दे दें प्लीज, जूस वाले को देने हैं। आपका फैन है, तुम जानो ये जाने, हम क्या करें। पैसे दो भाई। पैसे तो नहीं है, अब क्या होगा? अब मैं बताता हूँ क्या होगा, इधर चलो जरा। चल मौलवी, उस वक्त तो बड़ा मजा पिया था, जल्दी जल्दी काम कर अब। चल पैंट शर्ट जल्दी जल्दी छिड़काओ मार, चल चल स्टार साहब जल्दी जल्दी सफाई कर, सारा एरिया साफ चाहिए मुझे। चल चल शाबाश।